हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल बीएसपी फार्मेसी। बीएसपी फार्मेसी में आपका स्वागत है। बीएसपी फार्मेसी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको डी फार्मा बी फार्मा दोनों की तैयारी कराता है। तो फटाफट प्ले स्टोर पे जाइए, बीएसपी फार्मेसी ऐप को डाउनलोड कीजिए। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमालय कॉपलेट एसएफ सिरप के बारे में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो में कोई भी इम्प्रूवमेंट करने को हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। तो बताइए, हिमालय कॉपलेट सिरप का यूज क्यों करते हैं? हिमालय कॉपलेट सिरप का यूज हम लोग तब करते हैं जब हम लोग को सूखी खांसी आ रही है या फिर गीली खांसी आ रही है, सर्दी हो गई है, जुकाम हो गया है, गला खराब है, एलर्जी है। इन सब समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए हिमालय कॉपलेट एसएफ सिरप का यूज करते हैं। और साथ ही साथ जो आपकी हिमालय कॉपलेट एसएफ सिरप होती है उसमें एंटी टसिव, एंटी इंसेप्टिक, एंटी इन्फ्लामेटरी और साथ ही साथ कफ को सप्रेसेंट करने की प्रॉपर्टी होती है। हिमालय कॉपलेट सिरप के अंदर मेन कंपोनेंट क्या होते हैं? हिमालय कॉपलेट सिरप के अंदर जो मेन कंपोनेंट होता है वो सबसे पहला होता है आपका तुलसी और साथ ही साथ आपका होता है यष्टि मधु। तो ये जो दो होते हैं वो आपके मेन कंपोनेंट होते हैं। हिमालय ड्रग कंपनी के द्वारा इसको बनाया जाता है। इसको 30 डिग्री सेल्सियस पे स्टोर करते हैं। जैसे कि हम लोग बात करें, जो आपने मेन कंपोनेंट की बात की, तो तुलसी और यष्टि मधु जो होते हैं वो मेन कंपोनेंट होते हैं हिमालय कॉपलेट एसएफ सिरप के अंदर। हिमालय ड्रग कंपनी के द्वारा इसको बनाया जाता है। 30 डिग्री सेल्सियस पे इसको स्टोर करते हैं। तो ये तो बात की। और जो आपकी एक बोतल की कीमत देखने को मिलेगी वो आपको 100 रुपए मार्केट में देखने को मिल जाएगी, जो कि आपकी 100 ml की बोतल होगी। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है? मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो इसके अंदर दो मेन कंपोनेंट होते हैं, एक तुलसी और एक यष्टि मधु। सबसे पहले हम लोग तुलसी की मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे कि तुलसी का क्या एक्शन होता है। जैसे कि तुलसी के अंदर एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो भी खांसी के कारण दिक्कत हुई है उसको खत्म कर देती है। और जो तुलसी होती है वो पॉलन इंड्यूस ब्रोंकोस्पाज्म के अगेंस्ट वर्क करती है। ब्रोंकाइटिस के कारण जितनी भी आपकी समस्याएं उत्पन्न हो गई है उसको खत्म करती है। ये ब्रोंकाइटिस के केस में बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है। फिर हम लोग बात करेंगे यष्टि मधु की। जो आपका सेकंड कंपोनेंट होता है वो होता है यष्टि मधु। ये भी मेन कंपोनेंट माना जाता है। यष्टि मधु के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करते हैं। यष्टि मधु में एंटीटसिव, एक्सपेक्टोरेंट और साथ ही साथ इम्यून इनहेंसिंग प्रॉपर्टी होती है, जो कफ को क्या करती है, दूर करने में मदद करती है। डोज क्या लेनी है? डोज की बात करें तो आपको डॉक्टर के हिसाब से ही लेनी है। तो नॉर्मल डोज की बात करते हैं हम लोग 1 से 2 चम्मच आप ले सकते हैं उसको। इसका प्रिक्यूशन क्या है? प्रिक्यूशन की सबसे पहले बात करें तो जितना आपको डॉक्टर रिकमेंडेड कर रहा है उतनी ही लेना है, उससे ज्यादा डोज नहीं लेना है। बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। फिर लास्ट में आता है आपको, अगर आप इस बोतल का यूज कर रहे हैं, सिरप को पी रहे हैं, तो उससे पहले क्या करना है, आपको शेक कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है, उसके बाद ही आपको ये सिरप पीनी है। इसके साइड इफेक्ट क्या है? साइड इफेक्ट की बात करें तो सब, जैसे कि आपकी ये सीरम है वो नेचुरल हर्बल कंटेंट से बनी है, तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेंगे। खांसी का कोई घरेलू उपचार भी हो सकता है? हाँ, अगर आपको नॉर्मल खांसी आ रही है तो आप घरेलू उपचार भी कर सकते हैं। जैसे कि आपको 4-5 लौंग लेनी है। लौंग ऐसी लेनी है कि जिसमें फूल हो, बिन फूल वाली लौंग आपको नहीं लेना है। फिर आपको वहीं पे 4-5 इलायची लेना है। लौंग और इलायची को क्या करना है, जला लेना है, अच्छे से कोयला बना लेना है। जब इसका कोयला बन जाए तब आप क्या करेंगे, इसको पीस के पाउडर बना लेंगे। अब जो आपका पाउडर बनेगा उसमें कुछ 4-5 बूंदे आपकी अदरक के रस की मिलानी है और 5-6 बूंदे आपको शहद की मिलानी है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपका जो भी बन के तैयार हो, जो भी प्रोडक्ट बन के तैयार हो, उसको आपको तुरंत क्या करना है, खा लेना है। सुबह शाम 2 टाइम खाना है। इसको आपको रख के नहीं खाना है, तुरंत बनाना है और तुरंत ही खाना है। अगर आपको नॉर्मल खांसी आ रही है तो आप ये घरेलू उपचार कर सकते हैं। और अगर आपको ज्यादा ही प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से कंसल्ट करके ही दवा लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।